क्या आप जानते हैं यूएसए में 50% से भी ज़्यादा फैमिलीज़ का शेयर मार्केट में इन्वेस्टमेंट है। और हमारे यहाँ मुश्किल से 10 करोड़ डीमैट अकाउंट हैं, वो भी इतनी बड़ी आबादी में। और उनमें भी एक व्यक्ति के एक से ज़्यादा डीमैट अकाउंट हैं और कई करोड़ खाते बिल्कुल खाली हैं जिसमें कोई शेयर है ही नहीं। तो देखिए, हमारे यहाँ शेयर मार्केट में हिस्सा लेने वालों का प्रतिशत बहुत कम है, लगभग 5-6%। लेकिन एक बात तय है कि आने वाले सालों में ये प्रतिशत दोगुना तिगुना 4 गुना होगा। जब ये प्रतिशत 5-6% से बढ़कर 12-15% हो जाएगा तो कल्पना कीजिए कि शेयर बाज़ार कैसा दिखेगा। अब आपके पास विकल्प है कि आप इसका हिस्सा बनना चाहते हैं या नहीं, ये आपको तय करना है। चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।